गौरी मैम प्लीज पिक अप द कॉल। गौरी सिंह मैम प्लीज अपना फोन को रिसीव करें और बात करें। बहुत ही जरूरी बात करनी है गौरी मैम, थोड़ी सी टाइम निकालकर फोन को रिसीव करें और बात करें। प्लीज पिक अप द कॉल गौरी सिंह मैम, प्लीज पिक अप द कॉल। अर्जेंट बात करनी है गौरी सिंह मैम, प्लीज अपना फोन को रिसीव करें और बात करें प्लीज।